गाइस, सो वेलकम बैक टू भाई ऑन बाइक शॉर्ट्स। तो आज अपने पास है CB 350 क्लासिक और फुली लोडेड, यानी कि विद एक्सेसरीज फिटिंग, सारा टॉप नॉच एक्सेसरीज इसमें है, जो कि आपको अगले शॉर्ट्स में देखने को मिलेगा। लेकिन सबसे पहले बाइक के जो साइलेंसर एग्जॉस्ट नोट है उसको सुनते हैं और आपको इसका मज़ा दिलाते हैं। सो दिस इज़ हाउ द एग्जॉस्ट नोट इज़। जहाँ तक अगर आप लोगों ने मेरा पिछला वाला शॉर्ट्स नहीं देखा है या फिर व्लॉग नहीं देखा है CB 350 RS के रिलेटेड, तो जाओ चेकआउट करो, आपको एग्जॉस्ट नोट डिफरेंस पता चलेगा। यहाँ पे क्या है ना, थोड़ा सा बल्कि जो नॉइज़ आना चाहिए वो नहीं है, साइलेंट काइंड ऑफ वॉइस है। यू कैन सी यहाँ पे थोड़ा सा इंजन का टैप सेम है तो आता ही आवाज़ ये ऐसा। सो हियर यू कैन गेस द वॉइस एग्जॉस्ट नोट।